नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जतिन। क्या किया मेरा न्यू सुपर स्प्लेंडर i3s। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसके ऊपर अपना नाम लिखवा रखा है, मेरा पूरा नाम है जैसे कि दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा था कि सुपर स्प्लेंडर i3s की हम आवाज़ KTM में कैसे चेंज कर सकते हैं। तो देखिए, आपको एक परफ्यूम का डब्बा लेना है और 3-4 पेन लेनी है, उसके अंदर आपको चिपका देना है और लगाने के बाद आपको मैं उसकी आवाज़ दिखाता हूँ कि सुपर स्प्लेंडर i3s